मैं रुक्मणी और आप देख रहे हैं खबर आसनसोल स्पॉन्सर्ड बाय एक्सपर्ट डेंटल केयर। आसनसोल में खुले इस नए डेंटल सुप्रीम गार्मेंट अब आसनसोल में है स्पर्स फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। अपना फैशन के बेस्ट क्वालिटी कपड़ों के संग डेकोर वॉलपेपर एंड इंटीरियर डेकोरेशन के संग अब माँ मोटर्स टीवी सर्विस प्रोवाइड करने के अलावा आइए सीधे करते हैं खबरों की शुरुआत। सलानपुर थाना अंतर्गत बिजली विभाग के कर्मियों ने कुछ लोगों पर लगाए संगीन आरोप। आरोप है कि कल रात पुलिस लिखी वाहन में कुछ लोग कार्यालय आए और खुद की पहचान पुलिस के रूप में दी, वहां के कर्मियों के साथ गाली गलौज की और उसके बाद उनकी पिटाई कर दी। बताया जा रहा है कि एक कर्मी पर सिर पर हमला किया गया, जिसके बाद जख्मी व्यक्ति आसनसोल जिला अस्पताल में भर्ती है। इस घटना के खिलाफ थाने में FIR भी दर्ज कराई गई है। ফিলার ব্রেকডাউন হয় প্রায় রাত ওই একটা নাগাদ নিয়ে আমাদের সাবস্টেশনের ওয়ার্কাররা বেরিয়েছিল, যারা নাইট মোবাইল তারা অলরেডি তখন লাইন তুলে দেয়। কিছু আনন পুলিশের লোক বলবো নাকি পুলিশের গাড়িতে করে এসেছিল, হ্যাঁ চারজন মতন লোক গেছিলেন, তার মধ্যে দুজন অফিসার র্যাঙ্কের লোক ছিলেন, কিন্তু কিন্তু ওনারা সিভিল ড্রেসে ছিলেন, ঠিক আছে, একজন তো বারমুডা পরেছিলেন আর দুজন সেই জিন্স প্যান্ট আর ইয়ে পরে এসেছিলেন। তো আমাদের অপারেটাররা চেনেন, ওরা যেহেতু লোকাল এখানকারই বলছেন যে ওখানকার ওই ফাঁড়িরই বড়বাবু নামিজবাবু কেউ এরকম আছেন, কয়েকদিন থেকে বেশ জ্বালাতন করছিলেন, একদিন তো রাত্রেবেলা ধরে নাকি ওদেরকে পিস্তলও দেখিয়েছে লাইনের জন্যে, হ্যাঁ কালকে লাইন উঠে গেছিল, লাইন চলে এসছে, ওনারা যখন সাবস্টেশন পৌঁছেছেন তো তখন লাইন রিস্টোর হয়ে গেছে। তারপরে গিয়েও ওনারা সেই মদ্যপান করেছিলেন বিশালভাবে, কোনো কথা না শুনে আমাদের অপারেটরদেরকে একদম যা তাভাবে মেরেছেন, হ্যাঁ এই তার ছবি দেখাচ্ছি দেখুন। ওরা কজন ছিল? ওরা ওনারা চারজন ছিলেন, সব কি পুলিশের? পুলিশের লোক ছিলেন। আচ্ছা আপনারা কমপ্লেন দিলেন? আমরা এখন কমপ্লেন দিতে এলাম আইজি সাহেব, আইজি সাহেবকে উনি নিলেন না। আমরা সাবস্টেশনে বলে আমাদের ওয়ার্কাররা কাজ করতে চাইছে না, বলছে আমাদের সিকিউরিটি কোথায়, যদি পুলিশে যদি আমাদেরকে মারে। এখানে কি অভিযোগ নিচ্ছে না? না এখানে কোনো অভিযোগ নিচ্ছে না, আমরা সাবস্টেশনে জানাতে এলাম, ওনারা বলছেন যদি আপনারা কমপ্লেন জমা করেন FIR, যদি ভাবছেন যেটা FIR হবে তো অ্যারেস্ট হবে, হবে না অ্যারেস্ট, এটা উনি আইজি আমাদের সিআই সাহেব অমিত কুমার আজি সাহেব পরিষ্কার বললেন আপনি মুখের ওপর। আচ্ছা তাহলে আপনি এই চেয়ারে বসে এটা বলতে পারেন না, একটা জেনারেল পাবলিককে যদি লোকে মেরে মাথা ফাটিয়ে দেয় তার এগেনস্টে FIR হয়, উনি বলছে এটা এটার এগেনস্টে অ্যারেস্ট হবে না FIRও হবে না। আমার আগে কি বলার আছে, কিছু বলার নেই। পদক্ষেপ কী করবেন আপনারা? আমরা পদক্ষেপ, আমরা সাবস্টেশনের লোকেরা কেউ কাজ করতে চাইছে না, আমরা চাবি আমাদের যে DM মানে ডিভিশনের ম্যানেজার সাহেব আছেন WBCDCL এর, ওনাকে আমরা হ্যান্ড ওভার করে দিয়েছি। এবার সাবস্টেশন চলুক না চলুক, লাইন বসবে উঠবে আমরা জানি না। এই ঘটনার পর মানে কতটা আতঙ্কিত আপনারা? আরে যেখানে আমার প্রচণ্ড আতঙ্কিত, আমি তো সেটাই বললাম আমাদের আইজি সাহেবকে, যে যদি পুলিশ যদি আমাদেরকে মারে সাবস্টেশনের মধ্যে ঢুকে তো পাবলিকের আমরা কি এক্সপেকটেশন রাখবো, যে পাবলিক কি করবে, পাবলিকের থেকে আমাদেরকে বাঁচাবে? এই ঝড় জলের দিন গাছ পড়ে যাবে, তার ছিঁড়ে যাবে, ঠিক আছে, সে সময় লোকের খেপবে, তো আমাদেরকে পুলিশ বাঁচাবে, সে জায়গায় পুলিশই মারছে, ভয় দেখা যায়, শাসাচ্ছে, তা আবার সাবস্টেশন একটা প্রোটেক্টেড এরিয়া, ওখানে ঢুকতে পারে না কেউ, সেখানে পুলিশ ঢুকে মেরে এলো অপারেটরকে। আর যা তা ভাবে না আসামিকে ওরকম ভাবে মারা না, যেরকম ভাবে মেরেছে, যাকে মেরেছে কেমন আছে এখন? এখন SD হসপিটালে আছে, ওনারা CT স্ক্যান হচ্ছে। চাবি কি আমরা জমা দিয়ে দিন? আমরা চাবি ওই ডিভিশনাল ম্যানেজার আমাদের যে আছে ওনাকে জমা দিয়ে দিয়েছি। আমরা কোনোরকম ভাবে যদি পজিটিভ যদি ওয়েব আপ না পাই, আমরা আমাদের কোনো লোক কাজ করতে চাইছে না, আমাদের আমরা তো কাজ করি না, আমাদের শ্রমিকরা কাজ করে, আমাদের শ্রমিকরা যদি এখন বলছে যে আমরা যদি সেফ না থাকি, আমাদেরকে যদি আমরা কালকে মার খেয়েছি আমাদেরকে ভালো করে ইয়ে দিন, প্রতিশ্রুতি দিন, তবে আমরা কাজ করবো, আর দিতে পারছি না। আমাদের আইসি সাহেব আমাদের ইয়ে নিচ্ছে না, আমরা কীভাবে অভিযোগ নিচ্ছেন না, ডাইরেক্ট ডিনাই করে দিচ্ছেন যে এর এগেনস্টে কোনো FIR হবে না, এর এগেনস্টে কোনো অ্যাকশন হবে না। আপনার নাম কি? আমার নাম দেবাশিস চক্রবর্তী, আমি মানে আসানসোল ইউনিটের সেক্রেটারি কন্ট্রাক্টর ওয়েলফেয়ার অ্যাসোসিয়েশন।
ডাবর সাবস্টেশনে আমাদের কিছু স্টাফকে মারধর করে, আমরা সেই ব্যাপারটা থানায় জানালাম। ওসি কোঅপারেট করছেন, উনি রিসিভ করেছেন, একটা কেস লজ হবে ওদের এগেনস্টে এবং ওই সাবস্টেশনের একটা প্রোটেকশনের ব্যবস্থা উনি করেছেন। তো বলছি ওরা তো পুলিশেই বলছে নাকি? কারণ দেয়া বলছে এখন ইনভেস্টিগেশন যেটা রিভিল করবে সেটাই হবে। আচ্ছা, যেহেতু গভর্নমেন্ট টু গভর্নমেন্টের একটা ব্যাপার আছে, ডিসি হলো গভর্নমেন্ট, পুলিশ হলো গভর্নমেন্টের, তাদের একটা পুলিশ কথাটা লেখা ছিল, সেই ব্যাপারটা ওনার একটা কনফিউশন ছিল, সেটা মিটে যাওয়ার পরে টোটাল ব্যাপারটা উনি ক্লিয়ার করেছেন। ক্লিয়ার করে উনি এফআইআর লঞ্চ করবেন, ডিসি সাহেবের সাথে কথা বলবেন। বলছি ওরা পুলিশের গাড়ি করে এসেছিলেন, যদি পুলিশই হয় তাহলে পুলিশ সেটা তদন্ত সাপেক্ষ, তদন্তে যেটা বেরিয়ে আসবে। কজন আপনাদের আহত হয়েছে? আহত একজন হয়েছে, কোথাও ভর্তি আছে? ও হসপিটালে নিয়েছে। এখন অভিযোগ নিয়েছে? আপনার নামটা? আমার নাম জগন্নাথ মণ্ডল, আমি স্পেশাল অফিসার WBSC ডিসিএল। যে কমপ্লেনটা করা হয়েছে সেটা থানায় রিসিভ হয়েছে, যেটা জানতে পারা গেছে। এফআইআর নাম্বারটা আমাদেরকে আজ রাতের মধ্যে দেবেন, দেখি তারপরে ওনারা তদন্ত শুরু করবেন, দিয়ে দেখা যাক কী হয়। এটা প্রথমে যিনি ইনভেস্টিগেশনটা শুরু করবেন ওটা উনি দেখবেন। কপিতে এফআইআর কপিতে লিখেছেন যে পুলিশ যারা আমাদের এফআইআর কপি যেভাবে আমাদের হাইয়ার অথরিটিরা ঠিক করেছে, যেভাবে ইনসিডেন্টটা হয়েছে আর কি, অ্যাকচুয়াল ইনসিডেন্টটা সেটাই আমরা এফআইআর করছি। ওরা তো বলেছে কাজ বন্ধ করে দিয়েছে, আপনাকে চাবি দিয়ে দিয়েছে। আপনার নামটা বলবেন। अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला सम्मेलन की ओर से कल आसनसोल क्लब में वन डे समर कैंप का आयोजन किया गया था। आसनसोल मारवाड़ी महिला समिति की अध्यक्ष निधि पसारी ने बताया कि पिछले वर्ष आयोजित समर कैंप के बाद लोगों की डिमांड पर इस वर्ष भी बच्चों के लिए समर कैंप का आयोजन किया गया है। 60 बच्चे इस कैंप का हिस्सा बने। यह कैंप सुबह से शाम तक चली। इस दौरान खाने की व्यवस्था के साथ ही साथ फन एक्टिविटीज, मैजिक शो एवं बिस्किट फैक्ट्री का भी विजिट कराया गया। मधु डुबरेवाल ने कहा कि ऑफलाइन कैंप होने से बच्चों के साथ ही साथ उनके पेरेंट्स भी काफी उत्साहित थे। इस दौरान आसनसोल शाखा की महिला खास तौर से उपस्थित थी। बहुत अच्छा समर कैंप है, बहुत मज़ा आ रहा है। मेरा दोस्त लोग भी, हमको बहुत अच्छा लगता है। इधर बहुत सारे एक्टिविटीज़ हो रहे हैं, हम लोग स्विमिंग भी करने जाएंगे। अच्छा, हम लोग खेल रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है दोस्त लोग के साथ हम लोग को, और बहुत फन एक्टिविटीज़ भी है और हम लोग खेल कूद भी सकते हैं एकदम फ्रीक्वेंटली। बहुत अच्छा जगह है। मेरा नाम माधव अग्रवाल है, हम विंसेंस में पढ़ते हैं, 7A क्लास 7। थैंक यू। यहाँ कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। यहाँ क्या क्या किया आपने? मैंने पहले प्लांट लगाया, उसके बाद हम लोग गेम्स भी खेले। क्या मजा आया? हाँ। आप किस क्लास में पढ़ते हैं बेटा? एजी चर्च में। अच्छा, आपका नाम क्या है? फिर से बता दीजिए। नाम फिर से बता दीजिए। नेम आरवी मस्करा। आसनसोल मारवाड़ी महिला समिति द्वारा समर कैंप आयोजित किया जा रहा है आसनसोल क्लब में। ये हमारा, जैसे पिछले साल भी हम लोगों ने समर कैंप करवाया था तो बहुत सक्सेसफुल रहा था, और आसनसोल के लोगों की डिमांड पे हम लोगों ने फिर से समर कैंप आयोजित किया है। बच्चों की छुट्टी हो चली है, ये हमारा एक दिन का ही कार्यक्रम है, लेकिन सुबह से लेकर पूरे दिन की मस्ती है। सुबह से लेकर शाम को 7 बजे तक पूरे दिन बच्चे इंजॉय करेंगे, खूब मस्ती करेंगे। हमारे यहाँ 60 बच्चों को हम लोगों ने लिया है। इंट्रीज काफ़ी आ रही है, लेकिन हमारे पास सेट नहीं थी, जिसके कारण हम और बच्चों को लेने में असफल रहे। और बच्चों के लिए हम लोगों ने
फन एक्टिविटीज़, मैजिक शो, स्विमिंग पूल की व्यवस्था की है। साथ ही उनको फैक्ट्री विजिट भी करवाएंगे, बिस्किट फैक्ट्री ले जाएंगे। कैसे बिस्किट, उनको ऐसा रुचि रहता है जानने के लिए कि बिस्किट जो हम खाते हैं वो कैसे बनती है, तो वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लेके जाएंगे जहाँ वो प्रोडक्शन देखेंगे कि बिस्किट कैसे मैन्युफैक्चर हो रही है, बन रही है वहाँ पे। तो बच्चे, हमारी कोशिश है बच्चे पूरा इंजॉय करें। बच्चों के लिए खाने की व्यवस्था, फूड का सारा इंतज़ाम यहीं पर किया गया है। बच्चे पूरी इंजॉय करेंगे और नेक्स्ट ईयर हम लोग और अच्छे से कार्य करेंगे इसके लिए। कितने दिन का? वन डे का हमारा ये कैंप है। मेरा नाम निधि पसारी है, मैं आसनसोल मारवाड़ी महिला समिति की अध्यक्ष हूँ। मैं प्रांतीय जोनल हेड मधु डुमरेवाल। आज आसनसोल शाखा ने यहाँ पर बच्चों का समर कैंप बहुत ही उत्साह के साथ किया है और बच्चे भी बहुत उत्साह के साथ जुड़े हैं। सभी कोई अभी ऑनलाइन क्लासेस वगैरह से काफ़ी घर में बंधे हुए फील करते हैं, तो ये ऑफलाइन कैंप होने से सभी पेरेंट्स भी बहुत एक्साइटेड, बच्चों को बहुत उत्साह के साथ भेजा। इतने बच्चे हो रहे थे कि हमें तो रोकना पड़ा, इससे ज़्यादा बच्चे हम एक दिन में ले नहीं सकते हैं। ये कैंप तो और भी दिन करने के लिए पेरेंट्स एक्साइटेड हैं, पर हम लोगों ने आज एक दिन का किया। इसी में बहुत सारी एक्टिविटीज़ है, तो शाखा के सभी सदस्यों ने मिलकर इसमें सहयोग किया, बहुत सुंदर इंतजाम किए हैं और यहाँ के एसी हॉल में किया है, क्योंकि आजकल बच्चों से बाहर ज़्यादा खेला कूदा नहीं जाता है। जैसी परिस्थिति, जैसे माहौल में ढलते हैं वैसा ही देना पड़ता है। मैं मधु डुमरेवाल, प्रांतीय जोनल हेड। वक्त चला है एक छोटे से ब्रेक का। यार एक बात पूछूं? हाँ बोलो, इसमें पूछने वाली क्या बात है? तुम्हारे घर के फर्नीचर बहुत आकर्षक लगता है, बहुत महंगा है। अरे नहीं, उतने महंगे नहीं, रीजनेबल रेट पर ही लिए। अच्छा आओ मैं तुम्हें अपना दीवान सेट दिखाती हूँ। डिजाइन तो बहुत अट्रैक्टिव है, लगता है क्वालिटी में दम नहीं होगा। कौन कहता है, ये फर्नीचर वर्ल्ड क्लास है, प्योर सागवान के, क्वालिटी दार और टिकाऊ भी। क्या सच में? हाँ, तुम्हें भी फर्नीचर लेना हो तो फर्नीचर वर्ल्ड एक बार जरूर जाना। वहाँ फर्नीचर के एक से बढ़कर एक कलेक्शन, वो भी तुम्हारे बजट में। साथ ही वहाँ फाइनेंस फैसिलिटी भी उपलब्ध है। सच में? तब आज ही अपना हबी को कहूँगी फर्नीचर वर्ल्ड चले। फर्नीचर वर्ल्ड, फर्नीचर लवर्स की पहली पसंद, जीटी रोड शनि मंदिर के सामने, नूरुद्दीन रोड आसनसोल। क्या आप अपने कपड़ों के कलेक्शन से हो गए हैं बोर? अगर हाँ तो लाइए उसमें कुछ ताजा व नयापन, अपना फैशन के बेस्ट क्वालिटी कपड़ों के संग। खास महिलाओं और बच्चों के लिए खोली गई अपना फैशन में वाइब्रेंट कलर्स, ट्रेंडी क्लोथ्स, न्यू अराइवल्स और भी काफी कुछ। तो या हो ईद या फिर हो कोई और त्योहार, चले आइए आपके अपने अपना फैशन स्टोर। एड्रेस डेली मार्केट, बर्नपुर। मेंस वियर की एक्सक्लूसिव शोरूम सुप्रीम गारमेंट अब आसनसोल में। मेंस के पसंद का खास ख्याल रखते हुए जीन्स, शर्ट, टी शर्ट, ट्राउजर, जैकेट, ब्लेजर और शूज के अलावा और भी बहुत कुछ सिर्फ सुप्रीम गारमेंट में, जो कि है पॉकेट फ्रेंडली फॉर एवरी मैन। हमारे यहाँ 2500 या 2500 से ऊपर की खरीदारी करने पर आप ले सकते हैं लकी ड्रॉ में हिस्सा, जिसके विजेता को मिलेगा एक चमचमाती हुई स्कूटी। तो आज ही आए हमारे यहाँ। नोट करें हमारा एड्रेस, टीपी मार्केट नियर टेक्नो कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स, आसनसोल। दांत में हो रही समस्या से पाना चाहते हैं जल्द छुटकारा, तो आज ही आए एक्सपर्ट डेंटल केयर। आसनसोल में खुले इस नए डेंटल क्लिनिक में BDS ओरल एंड कॉस्मेटिक सर्जन डॉक्टर गजनफर रब्बानी एवं अन्य एक्सपीरियंस डॉक्टर करेंगे दांत से जुड़ी समस्याओं का सटीक इलाज, ताकि आप मुस्कुरा सके जी खोल के। हमारा एड्रेस है नियर ओके रोड, ऑटो स्टैंड रेल पार, आसनसोल। ज्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए नंबर पर कॉन्टेक्ट करें। 20 सालों से लोगों का भरोसेमंद बना रहा माँ मोटर्स। टीवीएस सर्विस प्रोवाइड करने के अलावा हमारे यहाँ नए और पुराने दोनों तरह की बाइक और स्कूटी आप ले सकते हैं, वो भी EMI फैसिलिटी के साथ। नियामतपुर में स्थित माँ मोटर्स में सेम डे गाड़ी की सर्विसिंग की सुविधा एवं पुरानी गाड़ी को एक्सचेंज करवा के नई गाड़ी भी आप ले सकते हैं। टीवीएस डिस्काउंट के साथ पाए एक्साइटिंग गिफ्ट ऑफर्स। हमारा एड्रेस है नियम महेंद्र पेट्रोल पंप, GT रोड, नियामतपुर। जल्द जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टेक्ट करें।
महिलाओं के समस्याओं के समाधान के लिए अब आसनसोल में शुरू हो गया है स्पर्श फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। यहाँ महिलाओं की जटिल से जटिल समस्याओं का सटीक इलाज किया जाता है। इसके अलावा विशेषकर इनफर्टिलिटी अर्थात बांझपन का निदान भी किया जाता है। ध्यान रहे, हमारे यहाँ अत्याधुनिक तकनीक द्वारा इक्सी करने की भी सुविधा उपलब्ध है। यहाँ ओटी में एचयू व हेपा फिल्टर सिस्टम है, जिससे ओटी का वातावरण स्वच्छ और पोल्यूशन मुक्त रहता है। यूट्रस में मां के गर्भाशय की तरह स्थिति रहती है। इसके अलावा अत्याधुनिक इक्सी मशीन, वर्ल्ड टॉप नॉच लेमिनर फ्लो के साथ बेंच टॉप इंक्यूबेटर, अब मेट्रो सिटी की सुविधा आपको करीब मिलेंगे। इसके अलावा हमारे यहाँ डॉक्टर स्वयं सोनोग्राफी करते हैं और रिपोर्ट तुरंत दिया जाता है। तो महिलाओं की कोई भी समस्या हो, उसके लिए संपर्क करें स्पर्श फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। हमारा पता है आविष्कार बिल्डिंग, 3rd फ्लोर, जीटी रोड। कम बजट में बनाएं अपने सपनों का घर, डेकोर वॉलपेपर एंड इंटीरियर डेकोरेशन के संग ऑल टाइप ऑफ फर्नीचर, फॉल सीलिंग, मॉड्यूलर किचन, वैरायटीज ऑफ वॉलपेपर के साथ ही साथ यहां आपको मिलेंगे एक से बढ़कर एक फ्लोरिंग और इंटीरियर डेकोरेशन के सामान। स्टार्टिंग प्राइस ₹500 ओनली। चाहे हो नया घर या फिर लाना चाहते हैं पुराने घर में कुछ नयापन, तो आज ही हमारे यहाँ आए। नोट करें हमारा एड्रेस, जयंती इनक्लेव अपकार गार्डन नियर मीट वेस्ट हॉस्पिटल, जीटी रोड, आसनसोल। कॉन्टैक्ट नंबर 6294940064। निवासियों ने श्याम सेल एंड पावर लिमिटेड के प्लांट के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। उनसे विरोध करने के पीछे का जब कारण पूछा गया तो उनमें से एक निवासी श्यामल बावरी ने कहा कि प्लांट लगने से पहले कुछ नौकरियां देने की बात कही गई थी और उन्नति की भी बात कही गई थी, लेकिन प्लांट लगने के बाद अब तक किसी भी व्यक्ति को नौकरी नहीं दी गई है। हम लोग विरोध कर रहा है, हम लोग गांव से आए हैं, मंगलपुर गांव से आए हैं। तो हम लोग मंगलपुर का लोकल लड़का लोग है। ये जो प्लांट है सैमसंग, ये मंगलपुर में है, लेकिन ये लोग नया प्लांट खुला है। हम लोग को बात सुमित चक्रवर्ती जो है वो हम लोग को वादा किया था जो गांव का कुछ लड़का लोग लेगा और जो सेंसर है सेंसर वो लोग को जो उन्नयन मूलक काज है वो काम भी करेगा, लेकिन ये लोग जब प्लांट चालू हो गया ये लोग हम लोग को काम में ले रहा ना कुछ कर रहा, इसीलिए हम लोग आया विरोध करने गांव वाले। आप लोग किसके तरफ से विरोध करने आए हैं? हम लोग गांव से, मंगलपुर गांव से लोकल। शुक्रिया, अपना नाम बताइए। मेरा नाम है समल बावरी, अब मंगलपुर बसिंदा। ভাই সামনে শোনো, ভাই সামনে দিকে সরো। নবনির্মিত পথে উদ্বোধন করছেন আসানসোল পৌরনগরের সুবিধার উপাধ্যায় মহাশয়, প্রত্যেককে হাত তালি দিয়ে স্বাগত জানাতে বলছে আগে। ধন্যবাদ স্যার, ধন্যবাদ। ধন্যবাদ।
এটা বড় সিক্স অফিস আমাদের আসানসোল কর্পোরেশনের। এখানে পুরো সেট আপ আমাদের আছে, কিন্তু প্রচুর জায়গার অভাব, বসার অভাব ছিল, বিভিন্ন অসুবিধা ছিল, যেটা বড় চেয়ারম্যান সহ আমাদের এখানকার স্টাফেরা কাউন্সিলররা জানিয়েছিলেন। আমরা একটা কাজ শুরু করেছি, এখন কিছুটা কাজ হয়েছে। বাথরুমটা আমি এখন বর্তমানে এখানে বাথরুমটা দেখলাম, বাথরুমের অবস্থা খারাপ, কারণ সব কিছুই দরকার বড় অফিসে, যে এখানে যে অফিসাররা আছে বা আমাদের কাউন্সিলররা থাকছে, বড় চেয়ারম্যান থাকছে, বিভিন্ন জায়গা থেকে মানুষেরা আসছে, পরিষেবার জন্য আসছে। তো এটাকে আরও সুন্দর করার জন্য আমি বড় চেয়ারম্যান সহ ইঞ্জিনিয়ারদের বলে গেলাম যে একটা এস্টিমেট করে পাঠাক ভালো করে, আমরা নিশ্চিতভাবে এটাকে যাতে সুন্দর হয়, প্রথমে নিজের জায়গাটা ঠিক করতে হবে, সুন্দর করতে হবে, তার তবে মানুষ আসবে। তো এটা নিশ্চিতভাবে আমরা আগামী দিনে করব। ওয়াটার প্রবলেম কয়েকটা জায়গায় শর্টেজ রয়েছে, সেটা অলরেডি আমরা ট্যাঙ্কার দিয়ে ম্যানেজ করছি। কেননা হচ্ছে কি, এটা নদীর জলস্তর নেমে যাওয়ার জন্য সমস্যাটা রয়েছে। আপনি হয়তো জানবেন যে দেখবেন অজয় এবং দামোদর দুটো নদীতেই জলের সমস্যা দেখা দিয়েছে। পার্টিকুলারলি মাইথন ড্যাম থেকে হচ্ছে কি, তারা কোনো জল দিতে পারছে না আমাদের, কেননা যদি ওটা পিয়েছি জল, এইভাবে জলের ক্রাইসিস একটা সব জায়গাতেই তৈরি হচ্ছে। কেননা যেহেতু বৃষ্টি হতে দেরি হচ্ছে, ন্যাচারাল ওয়াটার রিসোর্সটা কমে যাওয়ার ফলে। তবে আপনারা হয়তো জানবেন যে আসানসোল মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন অলরেডি আইজি যে টেন্ডার করেছে, সেই টেন্ডারে তিনটে টেন্ডার ম্যাচিওর হয়ে গেছে এবং অমৃতের ফেজ ওয়ানেরও কাজ কমপ্লিট হয়ে গেছে, ফেজ টুর কাজ কয়েকদিনের মধ্যে চালু হয়ে যাবে। কিন্তু জলের কোনো সমস্যা থাকে না। আমাদের ওয়ার্ডে যে ধরনের সমস্যা ছিল সেটা অনেকাংশেই আমরা ওভারকাম করেছি। এখন শুধু দুটো পয়েন্টে জলের অসুবিধা আছে, সেটাও দেখবেন ট্যাঙ্কার দিয়ে ম্যানেজ করে দেওয়া যাচ্ছে এবং উইদিন দ্য নেক্সট 10 ডেজ সেটাও আমরা ওভারকাম করে নেবো। জলের কোনো সমস্যা নেই আসলাম 84 নম্বর ওয়ার্ডে। आज के लिए खबरों में बस इतना ही। अपने आसपास की ताज़ा खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा गर्व। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो, औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।